Dear students, I am going to cover up the second chapter of your English course book, that is the overcoat. Overcoat is a short story written by Russian author Nikolai Gogol. He is a Russian author. That means he belongs to Russia. He is born in Russia and he writes in Russia. That is why he is known as Russian author. This is a short story written by Nikolai Gogol. This story basically deals with the contrast between upper and lower class in a society. You all know that in a society there prevails the two type of classes. That is upper class who earns more money and lower class who earns less money. So this story deals with that contrast on the society only. It tries to teach us to be optimistic in an unfavoring situation through its lead character, the hero of the story, Akaki Akakievich. Akaki Akakievich is his name, the hero, the main character of the story is this one. Through this character, we come across the story and we learn about how to be optimistic in an unfavoring situation. Ek aisa situation mein optimistic rehna jo bilkul bhi hamare favor mein ना हो. ऑप्टिमिस्टिक का मतलब क्या होता है? आशावादी होना. ऑप्टिमिस्टिक, यू कैन सी हियर, इट इज ऑप्टिमिस्टिक एंड ऑप्टिमिस्टिक बीइंग इन अनफेवरिंग सिचुएशन. ओके, तो आशावादी रहना मतलब कि हमेशा पॉजिटिव सोचना, चाहे सिचुएशन कितनी भी खराब क्यों ना हो. दिस इज व्हाट द स्टोरी टीचेस अस. कैरेक्टर्स इन द स्टोरी, द फर्स्ट कैरेक्टर, द मेन कैरेक्टर ऑफ द स्टोरी इज Akaki Akakievich. He is a government servant, a clerk. Clerk, पता है आप लोग क्या होता है? Someone who works in an office, who basically do the paper works like typing, copying, this type of work. So, Akaki Akakievich is the government servant. Basically, he is a clerk. He is dedicated to his job and he is famous in his department for his hard work. अपने department में वो बहुत ही famous है. He is famous for his hard work. His colleagues always try to distract him from his work by teasing him every now and then through different means, but he never reacts. इसके जो colleagues हैं वो जलते हैं उससे. क्यों? क्योंकि वो हर काम time पे करता है, वो हर काम को बहुत dedication से करता है. So उसके जो colleagues हैं वो उससे जलते हैं और उसको हमेशा परेशान करते हैं, उसको कोशिश करते हैं कि वो किसी भी तरीके से अपने काम को ठीक से ना कर पाए. But he is very optimistic. He is very optimistic in life, though he struggles to do his daily course with his mere salary. Mere means बहुत ही कम. उसकी बहुत सैलरी जो है बहुत ही कम है. इतना कम है कि वो अपनी रोजमर्रा की जो चीज़ें हैं वो भी कर नहीं पाता ठीक से. लेकिन फिर भी वो अपनी लाइफ को लेकर बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है. तो यू मस्ट नो अबाउट दिस कैरेक्टर Akaki Akakievich. सेकेंड कैरेक्टर इज Petrovic. He is the second main character of the story and he is a tailor. Third are the other officers at Akaki's workplace. Means where Akaki works, जहाँ पर Akaki काम करता है वहाँ पर ही कुछ other officers हैं जिनको मैंने बताया, जो लोग परेशान करते हैं and all, जो other officials हैं वहाँ पर, ठीक है, जो upper officials हो सकते हैं, lower officials हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, but all the persons that are working in that government office where Akaki works. So these are the third characters, but they are not much important. Okay. Now the place. Place means where the story is set in. As I have said, this Nikolai is a Russian writer. This story is also set in Russia. You can see the red part of the on the map is Russia. This story is set in Saint Petersburg in Russia. It's a cold place. It is a very cold place, and Saint Petersburg is a small place in Russia. Significance of overcoat. This is how the overcoat looks. Overcoat ऐसा दिखता है. It's a bit long from downside than a blazer that we wear. Overcoat means a long thick coat that you wear in cold weather. ठंडी के मौसम में ज़्यादातर पहनते हैं और लॉन्ग होता है और थिक होता है, बड़ा मोटा होता है. बिकॉज ऑफ, जैसे कि मैंने बताया कि जो सेंट पीटर्सबर्ग द रशिया इज़ द कोल्ड प्लेस, वहाँ पर ज़्यादातर लोग हर सीजन में इस तरह के ओवर कोट्स पहनते हैं.
Overcoat here used as a status symbol of upper class, as it is worn by those who earn high salary. The overcoat here is used as a status symbol for what? Upper class, those who earn high salaries. जो बहुत ज़्यादा सैलरी कमाते हैं, जो बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं, उन लोग ही ओवरकोट खरीद पाते हैं और उसको पहन पाते हैं. इसी वजह से ओवरकोट को यहाँ पे एक सिंबल की तरह यूज़ किया गया है, अपर क्लास के सिंबल की तरह. मतलब दोज़ हू वियर्स बिलोंग्स टू द अपर क्लास. ओके, सो लेट्स डाइव इन टू द चैप्टर फॉर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन. कीप योर बुक विद यू. सो हियर वी आर ऑन द बुक. यू कैन सी आई एम opening the chapter, the overcoat. Keep your book with you for better explanation. Now coming to the start of the story. A government servant on a budget finds that he needs to spend some of his money on an essential item. A government servant hai, we are talking about Akakievich only. The government servant, usko pata chalta hai, he finds that उसको अपने बजट में से, मतलब जो लिमिटेड बजट है हर महीने का, उसमें से कुछ पैसे किसी एक एसेंशियल आइटम में खर्च करने पड़ेंगे. तो दिस इज द स्टोरी बेसिकली. नाउ वी विल सी हाउ एंड हु इज द गवर्नमेंट सर्वेंट हु इज गोइंग टू स्पेंड हिज मनी टू अन एसेंशियल आइटम. नाउ द स्टोरी स्टार्ट्स इन दिस वे. इन अ सर्टेन डिपार्टमेंट देयर वाज अ सर्टेन ऑफिशियल, नॉट अ वेरी हाई वन. मतलब एक सर्टेन डिपार्टमेंट, एक किसी डिपार्टमेंट में एक ऑफिशियल है जो कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे काम नहीं करता है, वो लोअर लेवल पे काम करता है. इट मस्ट बी अलाउड सॉर्ट ऑफ स्टेचर, समवॉट पोक मार्क्ड, रेड हेयर्ड एंड शॉर्ट साइटेड, विद अ बाल्ड फोरहेड, रिंकल्ड चिक्स एंड अ कॉम्प्लेक्शन ऑफ द काइंड नोन एज सैंग्विन. वो उसका जो हाइट है वो बहुत ही कम है. ही इज ऑफ शॉर्ट स्टेचर. ठीक है. Somewhat pockmarked. Pockmarked means उसके चेहरे पे धब्बे हैं. Red haired means उसके बाल जो हैं वो लाल हैं. Short sighted means उसके पास की रोशनी जो है, उसकी आँख के देखने की जो रोशनी है वो कम है, इसलिए शॉर्ट साइटेड कहते हैं. With a bald forehead, और उसका जो सर है वो गंजा है, उसके सर पे बाल नहीं है. Wrinkled cheeks and a complexion of the kind known as sanguine. उसके cheeks जो हैं वो wrinkled हैं और उसकी complexion जो है वो थोड़ा dark है. The St. Petersburg climate was responsible for this. और उसकी जो भी जो complexion है उसके skin का, उसकी वो किसकी वजह से है? वो St. Petersburg जो Petersburg का climate है उसकी वजह से है. As for his official status, he was what is called a perpetual titular counselor. Titular means नाम मात्र का, मतलब बहुत ही, मतलब उसे काउंसलर उसे सिर्फ लोग कहते हैं लेकिन एक्चुअली में वो है नहीं. Perpetual का मतलब होता है जो लॉन्ग टर्म तक रहता है, जो हमेशा रहता है, उसको बोलते हैं perpetual. ठीक है, तो वो हमेशा से ही ऐसा ही है. Over which, as is well known, some writers make merry and cracks their jokes, obeying the praiseworthy custom of attacking those who cannot bite back. यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि उसके बाकी जो जितने भी ऑफिशियल्स हैं वहाँ पे, वो हमेशा उसके मजाक उड़ाते हैं और उसके मजाक उड़ाने में ही अपनी खुशी समझते हैं. एंड ये एक बहुत ही प्रेजवर्दी कस्टम है. प्रेजवर्दी कस्टम मतलब जो ज़्यादातर लोग उसको बढ़ावा देते हैं. ठीक है, तो प्रेजवर्दी कस्टम ऑफ अटैकिंग दोज हु कैन नॉट बाइट बैक. हम जनरली उसी के मजाक उड़ाते हैं जो हमारा रिप्लाई नहीं करता. अगर कोई रिप्लाई करेगा तो हम उसकी मजाक उड़ाना बंद कर देंगे. तो दैट इज़ व्हाट इट्स सेइंग, कि ये एक बहुत ही प्रेजवर्दी कस्टम है कि हम जनरली उसी को अटैक करते हैं, मतलब उसी का मजाक उड़ाते हैं जो जनरली बाइट बैक नहीं करता है. एंड हिज नेम इज़ अकाकी अकाकीविच. ठीक है, उसका नाम क्या है? उसका नाम अकाकी अकाकीविच है, जिसका मजाक उड़ा रहे हैं ये लोग और जिसके बारे में हम अभी तक पढ़ रहे हैं. तो बेसिकली द फर्स्ट पैराग्राफ वाज द इंट्रोडक्शन ऑफ अकाकी अकाकीविच. व्हेन एंड हाउ ही एंटर्ड द डिपार्टमेंट एंड हु अपॉइंटेड हिम, नो वन कुड रिमेंबर. हिज सुपीरियर ट्रीटेड हिम इन कूलली डेस्पोटिक फैशन. डेस्पोटिक मतलब क्या होता है? जैसे कि जब कोई अपर पोजीशन में कोई इंसान है,
वो अपने लोअर पोजिशन के इंसान को सप्रेस करता है, दबाता है बिकॉज ऑफ हिज पावर, उसी को डेस्पोटिक कहते हैं। तो यहाँ पे जितने भी सुपीरियर्स हैं उसको, वो उसको डेस्पोटिक फैशन में हमेशा ट्रीट करते हैं। सम सब चीफ वुड थ्रस्ट अ पेपर अंडर हिज नोज विदाउट सो मच ऑफ एज सेइंग कॉपी और हियर इज अ नाइस इंटरेस्टिंग अफेयर और एनीथिंग एल्स अग्रीएबल। तो ज़्यादातर जो जितने भी लोग हैं जो थोड़े से भी उससे अपर पोजिशन पे हैं, वो जनरली क्या करते हैं, कोई भी काम हो वो उसके सामने रख देते हैं। यहाँ पे अंडर हिज नोज का मतलब है नाक के नीचे रखना, यहाँ पे उसके सामने रखना मतलब कि काम उसके सामने रख के रख देना कि दिस इज द वर्क, यू हैव टू डू इट, है ना। दिस इज वॉट इट इज हैपनिंग हियर। एज इज कस्टमरी अमंगस्ट वेल ब्रेड ऑफिशियल्स, ज़्यादातर जो था ये भी एक कस्टम था कि जो इंसान आपका काम कर रहा है उसको परेशान करो, उसको ज़्यादा से ज़्यादा काम दे दो ताकि वो काम में लगा रहे। एंड ही टुक इट लुकिंग ओनली एट द पेपर एंड नॉट ऑब्जर्विंग हु हैंडेड इट टू हिम एंड वेदर ही हैड द राइट टू डू सो, सिंपली टुक इट एंड सेट अबाउट कॉपीइंग इट। लेकिन उसकी रिएक्शन कैसी होती थी इस पे, उसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था इससे, इस बात से कि उसको उसके सामने किसने काम रखा, उसके सामने किसने पेपर रखा, ठीक है, वो बस पेपर लेता था और काम करना शुरू कर देता था बिकॉज उससे उसको इन चीज़ों से मतलब ही नहीं था कि कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या कर रहा है। ही ऑलवेज ट्राइज टू डू हिज वर्क डेड विद डेडिकेशन। द यंग ऑफिशियल्स लाव्ड एट एंड मेड फन ऑफ हिम एंड स्ट्रूड बीट्स ऑफ पेपर ओवर हिज हेड कॉलिंग देम स्नो। जितने भी यंग ऑफिशियल्स थे, जो मतलब कि यंग ऑफिसर जो उससे छोटे थे, इवन वो भी उसका मजाक उड़ाया करते थे। दे यूज टू स्ट्रू पेपर्स, स्ट्रू मतलब क्या होता है, पेपर को बिखेरना, जैसे कि पेपर हम फाड़ के जब किसी के सर पे बिखेर देते हैं ना, दिस इज द सीन हियर, कि वो पेपर को फाड़ के उसके सर के ऊपर बिखेर देते थे और उसको बोलते थे कि तुम्हारे सर के ऊपर स्नो गिर रहा है। बट अकाकी विच एंसर्ड नॉट अ वर्ड एनी मोर देन इफ देयर हैड बीन नो वन देयर बिसाइड हिमसेल्फ। लेकिन अकाकी विच का रिएक्शन क्या होता था, वो कुछ भी नहीं बोलता था, ठीक है। इफ इवन हैड नो इफेक्ट अपॉन हिज वर्क एमिड ऑल दिस अनॉयंस ही नेवर मेड अ सिंगल मिस्टेक इन अ लेटर। इतने सारे डिस्टर्बेंस के बाद भी, इतने सारे परेशानियों के बाद भी जो लोग उसको परेशान कर रहे हैं, वो जनरली अनॉयड नहीं होता था। इतनी लोग उसको इतना ज़्यादा इरिटेट करते थे, उसके बाद भी वो कभी भी किसी अपने लेटर में कभी भी किसी तरह का कोई मिस्टेक नहीं करता था। जिस काम को वो कर रहा है उसमें कभी भी कोई मिस्टेक वो नहीं करता था। बट इफ द जोकिंग बिकेम होली अनबेरेबल एज वेन दे जॉग्ड हिज हैंड एंड प्रिवेंटेड हिज अटेंडिंग टू हिज वर्क ही वुड एक्सक्लेम। लेकिन कभी कभी ऐसा होता था कि मजाक उड़ाते हुए लोग उसकी हाथ को पकड़ के हिला देते थे, ठीक है, तो वो परेशान होकर बोलता था कि लीव मी अलोन, वाई डू यू इंसल्ट मी, एंड देयर वॉज समथिंग स्ट्रेंज इन द वर्ड एंड द वॉइस इन विच दे वर अटर्ड। सो तो जब कभी भी उसको कोई परेशान करता था, वो क्या बोलता था कि मुझे अकेला छोड़ दो, तुम मुझे परेशान क्यों करते हो। लेकिन उसके साउंड में भी एक स्ट्रेंजनेस होता था। वो अगर किसी को डांट भी रहा है तो इस तरह डांटता था कि जैसे कि वो सिर्फ बोल रहा है। दैट इज़ वॉट इट इज़ सेइंग हियर दिस पैराग्राफ। इट वुड बी डिफ़िकल्ट टू फाइंड अनदर मैन हु लिव्ड सो एंटायरली फॉर हिज ड्यूटीज। इट इज़ नॉट इनफ टू से दैट अकाकी लेबर्ड विथ जील, नो, ही लेबर्ड विथ लव। इन हिज कॉपीइंग ही फाउंड अ वेरिड एंड अग्रीएबल एम्प्लॉयमेंट। मतलब यहाँ बोल रहा है, यहाँ पे कौन बोल रहा है, यहाँ पे स्पीकर बोल रहे हैं इस राइटर के, मतलब द कौन, निकोलाई इज द स्पीकर, वही बोल रहे हैं यहाँ पे। इट वुड बी डिफ़िकल्ट टू फाइंड अनदर मैन, एक ऐसा इंसान ढूंढना बहुत मुश्किल है जो अपने काम को इस तरीके से करता है, इतनी डेडिकेशन के साथ करता है, ठीक है। ये बोलना बहुत कम होगा, इट इज़ नॉट इनफ टू से दैट अकाकी लेबर्ड विथ जील। अकाकी जो है वो जो भी काम वो कर रहा है वो एंथोसियाज्म के साथ कर रहा है। जील का मतलब क्या होता है, एंथोसियाज्म, इंटरेस्ट। ये बोलना गलत होगा कि वो सिर्फ इंटरेस्ट से कर रहा है, ठीक है, बल्कि वो अपने आप अपने मन से कर रहा है। ही लेबर्ड विथ लव। इन हिज कॉपीइंग ही फाउंड अ वेरिड एंड एग्रीएबल एम्प्लॉयमेंट। उसका जो कॉपीइंग करने का जो काम है उसमें वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है। इट इज़ अ अग्रीएबल एम्प्लॉयमेंट फॉर हिम। Outside this copying, it appeared that nothing existed for him.
क्योंकि कॉपीइंग करने के अलावा उसके पास उसका कोई काम ही नहीं है ऐसा लगता है. ही हैव नो थॉट टू हिज क्लोथ्स. हिज अनड्रेस यूनिफॉर्म वॉज नॉट ग्रीन बट अ सॉर्ट ऑफ रस्टी मडी कलर. मतलब यहाँ पे कहने का यह है कि अपने काम में वो इतना मग्न रहता है कि उसको पता ही नहीं है कि उसके ड्रेस भी गंदे होते हैं. द कॉलर वॉज लो सो दैट हिज नेक इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट इट वॉज नॉट लॉन्ग सीम्ड इनऑर्डिनेटली सो एज इट इमर्ज फ्रॉम इट लाइक द नेक ऑफ दोज प्लास्टर किटन्स विच वैग देयर हेड्स एंड आर कैरीड अबाउट अपॉन द हेड ऑफ द स्कोर्स ऑफ रशियन फॉरेनर्स. यहाँ पे कहने का मतलब उसके कपड़ों को ही डिस्क्राइब किया जा रहा है कि उसका जो कॉलर है वो बहुत ही लो है. सो दैट हिज नेक इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट दैट इट वॉज नॉट लॉन्ग. उसका जो नेक था वो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं था, ठीक है, बट फिर भी ऐसा लग रहा था कि उसका जो कॉलर है वो बहुत ज़्यादा नीचे है. मतलब हो सकता है कि जो कपड़ा है वो बहुत पुराना हो गया, जैसे नहीं कपड़ा छोटा हो जाता है तो वो ठीक से फिट नहीं आता है. तो यू कैन से दैट दिस ड्रेस वॉज सॉर्ट ऑफ लाइक दैट. तो सीम्ड इनऑर्डिनेटली मतलब कि वो ऑर्डिनेटेड नहीं लग रहा था, मतलब ऐसा नहीं लग रहा था कि वो कपड़ा जो है वो फिट आ रहा है उसको, ठीक है. एंड लाइक द नेक ऑफ द प्लास्टर किटन्स, यहाँ पे कंपेयर किया गया है. प्लास्टर किटन का मतलब आपने समवट कभी देखा होगा, एक खिलौना जो कि मिट्टी का बना रहता है, लेकिन उसका जो डॉगी स्पेशली जो समटाइम्स वी कीप इन आवर कार्स, जो अपने सर लाता रहता है, ठीक है, जब कभी भी उसको छुओ तो उसका सर जो है हिलता रहता है, उसको प्लास्टर किटन कहते हैं. एंड आर कैरिड अबाउट अपॉन द हेड ऑफ द स्कोर्स ऑफ रशियन फॉरेनर्स. ऑन रीचिंग होम ही सेट डाउन एट वंस एट द टेबल, सर्व्ड हिज कैबेज सूप अप क्विकली, ही रोज फ्रॉम द टेबल एंड कॉपीड पेपर्स विच ही हैड ब्रॉट होम. ठीक है, तो जब वो घर पहुंचता है तब क्या करता है, टेबल पे बैठता है, अपना कैबेज सूप पीता है और फिर से उठता है और फिर से वो काम, अपनी कॉपी करने का जो काम है वो करना शुरू कर देता है जो कि वो ऑफिस से घर ले आया है. इफ़ देयर हैपन टू बी नन, अगर उसके पास कोई काम नहीं भी होता है तो ही टुक कॉपीज फॉर हिमसेल्फ, वो खुद के लिए कॉपीज ले आता है और करता है जस्ट फॉर हिज ओन ग्रेटिफिकेशन, मतलब अपने सेटिस्फैक्शन के लिए करता है वो. Especially if the document was noteworthy not on account of his style but of its being addressed to some distinguished person. ठीक है, तो ज़्यादातर वो कॉपी ही करता रहता है, चाहे अगर उस पर कोई काम नहीं होता है तो वो अपने सेटिस्फैक्शन के लिए कोई भी काम कहीं से भी उठाता है, कोई डॉक्यूमेंट उठा लेता है, कोई कुछ भी उठा लेता है जो उसको लगे कि noteworthy है, मतलब थोड़ा सा फायदे का है, उसको उठाकर वो कॉपिंग करना शुरू कर देता है. हैविंग रिटर्न टू हिज हार्ट कंटेंट ही ले डाउन टू स्लीप स्माइलिंग एट द थॉट ऑफ दिस कमिंग डे ऑफ व्हाट गॉड माइट सेंड हिम टू कॉपी ऑन द मोरो. मोरो का मतलब होता है कल, ठीक है. सो यहाँ पे वो बोल रहा है कि वो जब उसके पास अपना जो भी वो फील कर रहा है, हार्ट कंटेंट मतलब कि जो भी वो फील कर रहा है अपने मन में, उसको लिखने के बाद में उसको फिर वो सो जाता है और फिर वो सोचता रहता है हंसते हुए कि कल भगवान मेरे लिए क्या लेकर आएंगे. द गॉड विल माइट ब्रिंग टू मी फॉर कॉपीइंग, जो कॉपी करने के लिए, ठीक है. तो उसके लाइफ में ओवरऑल सिर्फ वही है और वो कुछ सोचता ही नहीं है इसके अलावा. देयर एग्जिस्ट इन सेंट पीटर्सबर्ग अ पावरफुल फो ऑफ ऑल हु रिसीव्स अ सैलरी ऑफ 400 रबल्स ऑफ ईयर और देयर अबाउट्स. ऐसे लोग जो कि 400 रबल्स, मतलब रबल्स मतलब होता है यहाँ पे करेंसी, जो कमाते हैं वहाँ पैसा, जो जिस पैसे को बोलते हैं यहाँ पे, जो 400 रबल्स से कम कमाते हैं, जिनकी सैलरी 400 रबल्स से कम होती है, और उन लोगों के लिए जो उन लोगों का जो सबसे बड़ा दुश्मन है, फो का मतलब होता है दुश्मन, वो होता है नॉर्दर्न कोल्ड. जो नॉर्थ कंट्रीज की जो कोल्ड होती हैं, जो ठंडी होती हैं, वो बहुत ज़्यादा होती हैं, इवन टिल -67 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, इतने नीचे तक जा सकता है. तो ऐसे जगह पे रहने वाले लोगों के लिए जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो कौन है, नॉर्दर्न कोल्ड, ठीक है. एट एन ऑल्दो इट इज सेड टू बी वेरी हेल्दी, ठीक है, जबकि लोग बोलते हैं कि वो इतना ज़्यादा नुकसानदायक नहीं है. एट एन अवर व्हेन द फोर हेड्स ऑफ इवन दोज हु ऑक्यूपाई एग्जॉल्टेड पोजीशन एक्स विद द कोल्ड एंड टीयर्स स्टार्ट्स टू देयर आईज, द पुअर टिटुलर काउंसिलर आर समटाइम्स क्वाइट अनप्रोटेक्टेड, ठीक है. तो जब ऐसा ठंडी बढ़ती है कि लोगों को ठंडी की वजह से सर दर्द हो जाते हैं, कोल्ड हो जाते हैं, इवन कुछ लोगों के आँख से आंसू आने लगता है, तब
इस पुअर टिटुलर काउंसलर, मतलब कि अकाकी के लिए, अकाकी अकाकी विच के लिए ये जो समय होता है ये बहुत ज़्यादा अनप्रोटेक्टेड होता है। Their only salvation lies in traversing as quickly as possible in their thin little overcoat 5 or 6 streets and then warming their feet in the porter's room and so thawing all the talents and qualifications for official services which had become frozen on the way. ठीक है, तो मतलब यहाँ पे कहने का ये है कि जब वो रास्ते में जाते रहते थे तो रास्ते में इतनी ठंड पड़ती थी कि उनके जो पैर हैं वो जम जाते थे, उनका पूरा शरीर ठंड की वजह से जम जाया करता था। तो उनके पास बचाव का सिर्फ एक ही तरीका था कि वो जल्दी से जल्दी 6 स्ट्रीट, जो 5 और 6 स्ट्रीट है, उसको क्रॉस करें और वो पॉटर्स के रूम में जाएं, जहाँ पे वो अपने फीट को फिर वापस गर्म कर सकें। ठीक है, तो एंड सो थॉलिंग ऑल द टैलेंट्स एंड क्वालिफिकेशंस फॉर द ऑफिशियल सर्विसेज एंड हैड बिकम फ्रोजन ऑन द वे। तो जो रास्ते में जो भी उनके टैलेंट्स थे, इवन द उनके टैलेंट्स ऑल्सो वेर फ्रोजन, उनके जो टैलेंट्स थे, उनके जो क्वालिफिकेशंस थे, वो भी फ्रोज हो गए थे। कहने का मतलब ठंड इतनी थी कि वो सोच ही नहीं पा रहे थे कि क्या करना है, दे वेर ऑल फ्रीज्ड। लेकिन जब वो रास्ते में जल्दी से जल्दी उस प्लेस को क्रॉस करके, जो 5 or 6 feet है, तो क्रॉस करके जब पॉटर्स के यहाँ जाते थे और अपने फीट को गर्म करते थे, तब उनको वापस से रिवाइव्ड होते थे और वो वापस काम पर जाते थे। तो ये इसका मतलब है बेसिकली इस पैराग्राफ का। यू मस्ट नो दैट अकाकी अकाकी विच ओवरकोट सर्व्ड एज एन ऑब्जेक्ट ऑफ रिडिक्यूल टू द ऑफिशियल्स। तो आपको पता होना चाहिए कि अकाकी अकाकी विच का जो ओवरकोट है, वो जो ऑफिशियल्स हैं, जो अदर ऑफिशियल्स हैं उनके वर्क प्लेस में, उनके लिए उनका ओवरकोट एक रिडिक्यूल, मतलब कि एक अपमान की तरह है, रिडिक्यूल। ठीक है, दे इवन रिफ्यूज इट द नॉवल नेम ऑफ ओवरकोट एंड कॉल्ड इट अ ड्रेसिंग जैकेट। इवन उसको ओवरकोट बोलने से भी मना कर दिया उन लोगों ने, उन लोगों ने बोला कि ये एक ड्रेसिंग जैकेट है, ना कि ओवरकोट है। क्यों? क्योंकि ओवरकोट जो है वो हायर क्लास को रिप्रेजेंट करता है, जैसे कि मैंने बताया था कि ये एक सिंबल है हायर क्लास के लिए। तो ये लोग बोल रहे हैं कि जो जैकेट, जो कि जो ओवरकोट अकाकी अकाकी विच ने पहना हुआ है, वो एक ओवरकोट है ही नहीं, वो क्या है, एक ड्रेसिंग जैकेट है, दैट्स जस्ट अ ड्रेसिंग जैकेट। सीइंग हाउ द मैटर स्टूड अकाकी अकाकी विच डिसाइडेड दैट इट वुड बी नेसेसरी टू टेक द ओवरकोट टू पेट्रोविच द टेलर हु लिव्ड समवेयर ऑन द 4th floor अप अ डार्क स्टेयरकेस। मतलब कि जब उसने सिचुएशन को देखा अपने ऑफिस में, तब उसको महसूस हुआ कि उसको अपने ओवरकोट को पेट्रोविच को पास ले जाना पड़ेगा। पेट्रोविच क्या है, एक टेलर है, इसके पास ले जाके वो अपने ओवरकोट को वापस से रिपेयर कराएगा, ताकि वो इस जगह पे लोग उसको उसकी मजाक ना उड़ाएं। सो ही डिसाइडेड टू गो टू पेट्रोविच, जो कहाँ पे रहता है, एक जगह रहता है जो कि 4th floor में है, डार्क स्टेयर केस के, जहाँ पर मतलब अंधेरा रहता है, मतलब दैट इज़ द प्लेस वेयर द पुअर पीपल और द लोअर क्लास लिव्स। ठीक है, ऐसे प्लेस के बारे में बात हो रही है यहाँ पे, जहाँ पे लाइट भी नहीं है इवन। एंड हु इन स्पाइट ऑफ हिज हैविंग बट वन आइज एंड poke marks all over his face, busied himself with considerable success in repairing the trousers and coats of officials and others. This is to say, when he was sober and not nursing some other scheme in his head. So, generally, जो पेट्रोविच है, पेट्रोविच के बारे में बताया हुआ है यहाँ पे कि पेट्रोविच की जो एक आँख है, in spite of his having बट वन आइज, मतलब कि उसके पास आँख तो है बट उसके पास सिर्फ एक ही आँख है, दूसरा आँख जो है उसका ख़राब है, उसके चेहरे पे भी पोक मार्क्स हैं। पोक मार्क्स में मैंने बताया था, जैसे मार्क्स ऑफ एक्नेस, और जो फुंसी होती है ना हमारे चेहरे पे हो जाती है, उसके जो मार्क्स रहते हैं वो रह जाते हैं, उसी को बोल रहा है यहाँ पे पोक मार्क्स। तो उस तरह के जो मार्क्स हैं उसके फेस में हर जगह हैं। एंड ही इज़ बिजी himself with considerable success in repairing the trousers and coats of officials. Officers, ज़्यादातर जितने भी officials हैं वहाँ पर, उन सब के trousers और coats यही repair करता है। That is to say, when he was sober and not nursing some other scheme in his head. अगर उसके पास कोई और काम नहीं है तो ज़्यादातर वो यही काम करता है, यहाँ पर कहने का मतलब है। No, it is impossible to mend it. It is a wretched garment. You must have a new overcoat, said the tailor. Means here, what happens? Akaki Akakevich is with Petrovich, the tailor. And tailor is saying this line.
नो इट इज इम्पॉसिबल टू मेंड इट, ये बनाना इसको इम्पॉसिबल है, ये एक रेज्ड गारमेंट है, मतलब कि जो बहुत ही ख़राब हो जाता है, जिसका जो इधर उधर से फटा हुआ है एंड ऑल, कि इस तरह इतना ज़्यादा ये रेज्ड है कि इसको बनाना मुश्किल है, तुम नया ओवरकोट ही खरीद लो, इससे अच्छा है। एट द वर्ड न्यू ऑल ग्रू डार्क बिफोर अकाके अकाके विचेस आइज एंड एवरीथिंग इन द रूम बिगैन टू व्हर्ल अराउंड। अ न्यू वन, सेड ही, as if still in a dream, why I have no money for that? Then he says कि जब उसने सुना एक नया वर्ड, न्यू वर्ड जब उसने सुना तो उसके आंखों के सामने अंधेरा छा गया, उसको समझ में नहीं आया कि उसकी दुनिया जो है इधर उधर घूमने लगी, उसको समझ में नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे। तब उसने बोला क्या एक नया, क्यों मेरे पास उसके लिए पैसे नहीं हैं। This is what Akaki Akakovich says. Yes, a new one, said Petrovich with बार्बरस कंपोजर। ठीक है, मतलब बहुत ही ज़्यादा रूड वे में वो बोल रहा है, वो बोलता है कि नहीं नहीं तुम्हें नया ही खरीदना पड़ेगा, सेड पेट्रोविच। वेल इफ इट केम टू अ न्यू वन हाउ मच वुड इट कॉस्ट। अच्छा, जैसे कि मैंने बताया था कि अकाके अकाकेविच जो है वो बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है, तो यहाँ पे भी वो साइन आपको दिखेगा कि हाँ इज ऑप्टिमिस्टिक। तो हियर इट सेज वेल इफ इट कम विद टू अ न्यू, अगर एक नया खरीदने की बात आ ही जाती है तो हाउ मच इट वुड कॉस्ट। ठीक है, कितना कॉस्ट, मतलब कितने खर्च आएंगे उसके। वेल यू वुड हैव टू ले आउट 150 मोर, उनको 150 के आसपास खर्च करने पड़ेंगे, रबल्स ऑब्वियसली, सेड पेट्रोविच एंड पर्स्ड अप हिज लिप्स सिग्निफिकेंटली, और उसने अपने लिप्स बंद कर लिए, मतलब कुछ नहीं बोला उसने। 150 rubles and overcoat, shrieked poor Akaki Akakievich, perhaps for the first time in his life, for his voice had always been distinguished for softness. ठीक है, तो पहली बार वो इतना चिल्लाकर, मतलब कि बोला होगा, shrieked मतलब चिल्लाना होता है, कि 150 rubles for an overcoat, एक overcoat के लिए इतना पैसा, पहली बार ऐसा हुआ होगा कि राकी काकीविच ने चिल्ला कर ये बोला होगा, बिकॉज वो जाना जाता है इस चीज़ के लिए, अपने सॉफ्टनेस के लिए, अपने कामनेस के लिए। ठीक है, दैट इज व्हाट इट इज रिटन हियर, डिस्टिंग्विश्ड फॉर सॉफ्टनेस का मतलब यही है कि वो अपने शांत रहने के लिए जाना जाता है। यस सेड पेट्रोविच प्लीज डू रिपेयर इट सम हाउ सो दैट इट विल सर्व अ लिटिल लॉन्गर, सेड अकाकेविच। ठीक है, तो उसने अभी भी पेट्रोविच को बोल रहा है कि नहीं थोड़ा रिपेयर कर दो, काश अगर ये रिपेयर हो जाए तो कुछ समय और मैं इसको पहन पाऊंगा। नो इट वुड ओनली बी अ वेस्ट ऑफ टाइम एंड मनी, सेड पेट्रोविच एंड अकाके अकाकेविच वेंट अवे आफ्टर दीज वर्ड्स अटरली डिस्करेज्ड। तब वो बोलता है नो इट वुड बी अ वेस्ट ऑफ टाइम, ये सिर्फ पैसे और समय का वेस्ट होगा और कुछ नहीं। तो अकाके अकाकेविच जो है वहाँ से चला जाता है ये दुखी होकर, डिस्करेज्ड। अकाके अकाकेविच वॉज स्टिल फॉर मेंडिंग इट बट पेट्रोविच वुड नॉट हियर ऑफ इट। अकाके अकाकेविच अभी भी चाहता था कि उसकी जो पुरानी वाली जो ओवरकोट है वही बना दे पेट्रोविच, लेकिन पेट्रोविच इस बारे में सुनने को तैयार ही नहीं था। एंड सेड आई शैल सर्टेनली हैव टू मेक यू अ न्यू वन and you may depend upon it that I shall do my best. तो पेट्रोविच उसके बाद बोलता है कि ठीक है एक काम करता हूँ, तुमको नया खरीदने की ज़रूरत नहीं है लेकिन नया बनाना तो पड़ेगा, पुराने को तो मेंड नहीं कर सकते क्योंकि वो बहुत ख़राब है। So you may depend upon it that I shall do my best. So तुमको मुझ पर ही डिपेंड करना पड़ेगा, मैं तुम्हारे लिए एक नया ओवरकोट बना दूंगा। It may even be as the fashion goes that the collar can be fastened by the silver hook under a flap. ठीक है, तो वो बोल रहा है कि जैसा फैशन है उसके जैसा तो नहीं हो पाएगा, बट फिर भी मैं बनाने की कोशिश करूँगा। He is somewhere trying to help him. ठीक है, then Akaki Akakievich saw that it was impossible to get along without a new overcoat and his spirit sank utterly. देन अकाके अकाकेविच जो है उसको इम्पॉसिबल लगने लगा कि कब मेरे को फिर से नया कोट ओवर कोट शायद नहीं मिलेगा, और उसका जो पूरा जो स्पिरिट है, स्पिरिट मीन्स उसकी जो अंतरात्मा है, वो पूरी तरह से दुखी हो गई, सैंक अटरली।
बट ऑल दो ही न्यू द पेट्रोविच वुड अंडरटेक टू मेक अ क्लॉक फॉर 80 rubles, स्टिल वेयर वॉज ही टू गेट द 80 rubles फ्रॉम. तो अब बोल रहा है कि बट ऑल दो ही न्यू द पेट्रोविच वुड अंडरटेक, मतलब पेट्रोविच तो काम कर देगा और वो बहुत कम में कर देगा, दैट इज 80 rubles में कर देगा, लेकिन 80 rubles भी कहाँ से आएंगे ये सोच रहा है वो. ठीक है, पहले स्टार्टिंग में वो बोला था कि नया खरीदना पड़ेगा और उसके लिए आपको 150 rubles लगेंगे, लेकिन फिर वो बोला कि नहीं ठीक है मैं आपको बना दूंगा, और वो बोल रहा है कि अब 80 rubles लगेंगे, मतलब काफ़ी कम हो गए, ऑलमोस्ट 70 rubles कम हो गए, बट फिर भी वो सोच रहा है कि 80 rubles भी कहाँ से आएंगे. ही माइट पॉसिबली मैनेज हाफ, मतलब हाफ तो वो मैनेज कर सकता है, येस हाफ माइट बी प्रोक्योर्ड, बट वेयर वॉज द अदर हाफ टू कम फ्रॉम. देन वो बोल रहा है कि बाकी का जो हाफ है वो कहाँ से आएगा. अकाके अकाके विच थॉट एंड डिसाइडेड दैट इट वुड बी नेसेसरी टू कर्टेल हिज ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस फॉर द स्पेस ऑफ 1 year एट लीस्ट टू डिस्पेंस विथ टी इन द इवनिंग टू बर्न नो कैंडल्स एंड इफ देयर वॉज एनीथिंग विच ही मस्ट डू टू गो इन टू हिज लैंड लेडीज रूम एंड वर्क बाय हर लाइट. देन अकाके अकाके विच इज thinking, what he thinks and thinks, and then he decides that he should curtail his ordinary expenses, मतलब उसको अपने ordinary expenses को कुछ कम करना पड़ेगा, जैसे कि शाम की टी उसको अवॉइड करनी पड़ेगी, कैंडल्स उसको जलाने बंद करने पड़ेंगे, और कभी अगर उसको लाइट की काम पड़ेगी भी तो वो अपने लैंड लेडी के रूम पर जाके अपने उस काम को कर लेगा, और ऐसा उसको 1 साल तक करना पड़ेगा, तब जाकर वो हो सकता है कि 40 rubles जो बाकी के 40 rubles हैं वो किसी तरह से मैनेज कर ले, जमा कर ले. When he went into the street, he must walk as lightly as he could and as cautiously upon the stones, almost upon tiptoe, in order not to wear his heels down in too short a time. मतलब यहाँ पे ये कह रहा है कि वो स्ट्रीट पर जब चलेगा तो उसको बहुत ही कॉशियसली चलना पड़ेगा, लाइटली चलना पड़ेगा, ताकि वो अपने शूज़ को ख़राब ना कर दे. अगर उसके शूज़ जल्दी ख़राब हो जाएंगे तो उसको बनाने पड़ेंगे, तो उससे खर्च होगा, तो वो उस खर्च को भी अवॉइड करना चाहता है. ही मस्ट गिव द लॉन्ड्रेस एज लिटिल टू वॉश एज पॉसिबल इन ऑर्डर नॉट टू वियर आउट, मतलब वो कपड़ों जो कपड़े धोने के लिए जब देता है वो, उसके लिए भी वो सोच रहा है कि मुझे कपड़ा कम से कम धोने के लिए देना चाहिए, ताकि कपड़े जो हैं जितने ज़्यादा बार धुलते हैं उतने ज़्यादा ख़राब होते हैं, तो जितनी कम मैं कपड़े को धोऊंगा उतना कम ख़राब होगा, तो मुझे नए कपड़े नहीं खरीदने पड़ेंगे, तो इस तरीके से पैसे उसके बच जाएंगे. His clothes he must take them off as soon as he got home and wear only his cotton dressing gown which had been long and carefully saved. उसके जो क्लोथ्स हैं वो बोलता है कि जैसे ही मैं घर पहुंच जाऊंगा तुरंत मैं जो अपने कपड़े हैं उसको निकाल कर बाहर रख दूंगा, और मैं जो कॉटन क्लोथ्स हैं जो घर पे जो नॉर्मली पहनते हैं उसको मैं पहनूंगा, बिकॉज मैं चाहता नहीं हूं कि जो बाहर जाने वाले जो कपड़े हैं वो ख़राब हो जाएं. एटलीस्ट वंस एवरी मंथ ही वेंट टू पेट्रोविच टू टॉक अबाउट द ओवर कोट वेयर इट वुड बी बेस्ट टू बाय द क्लोथ्स एंड वॉट कलर इट शुड बी एंड वॉट प्राइस. तो जनरली वो हर महीने कोशिश करता था कि वो पेट्रोविच से टच में रहे, पेट्रोविच से बात करता रहे, ताकि वो पता लगा सके कि जो ओवरकोट के लिए जो कपड़े यूज़ करने हैं, जो कलर यूज़ करना है, और प्राइस जो होगा वो कहाँ से वो खरीदे, कैसा कलर चूज़ करे, और प्राइस क्या होना चाहिए. अनदर 2 or 3 months ऑफ पार्शियल फास्टिंग एंड अकाकी अकाकी विच हैड एक्चुअली सेव्ड अप नियरली 80 rubles. द वेरी फर्स्ट डे ही सेट ऑफ इन कंपनी विद पेट्रोविच टू द शॉप एंड दे बॉट सम वेरी गुड क्लोथ्स. ठीक है, तो जैसे ही दो से तीन महीने बीत गए उसके पार्शियल फास्टिंग और उसने जो भी सोचा था वो सब कुछ करने के बाद में अकाके अकाके विच के पास में करीब 80 rubles पैसे जमा हो गए. जैसे ही उसके पास पैसे जमा हो गए वो सबसे पहले दिन एक कंपनी में गया इसके साथ पेट्रोविच के साथ में कपड़े खरीदने के लिए, ताकि वो सबसे अच्छे कपड़े खरीद सके कोट बनाने के लिए. पेट्रोविच वर्कड एट द ओवर कोट फॉर होल 2 weeks फॉर देयर वॉज अ ग्रेट डील ऑफ क्विल्टिंग. क्विल्टिंग मीन्स सिलना है यहाँ पे, कि वो जो कोट बनाना है वो बहुत ज़्यादा टफ कॉम्प्लेक्स काम है, उसको आसानी से नहीं सिल सकते, सो इसलिए उसको बहुत टाइम लग रहा है. ही टेक्स 2 whole weeks टू मेक इट, अदरवाइज इट वुड हैव बीन फिनिश्ड सूनर. अगर
इतना ज़्यादा कुछ खास कॉम्प्लेक्स काम नहीं होता तो वो अभी तक सील दिया होता, लेकिन क्योंकि कॉम्प्लेक्स है इसलिए उसको अभी 2 हफ्ते लगे। ही चार्ज 12 रबल्स फॉर द जॉब एंड इट वुड नॉट पॉसिबली हैव बीन डन फॉर लेस। 12 रबल्स में उसने उसका काम कर दिया, बाकी जो कपड़े में जो खर्च हुए वो, और इससे ज़्यादा वो कम चार्ज नहीं कर सकता था, मतलब जितना ज़्यादा वो कम हो सका उतना ज़्यादा कम वो चार्ज किया। इट वॉज ऑल स्यूड विद सिल्क इन स्मॉल डबल सीम्स एंड पेट्रोविच वेंट ओवर ईच सीम आफ्टरवर्ड विथ हिज ओवर टिथ स्टैम्पिंग हिज वेरियस पैटर्न्स। इट इज़ डिफिकल्ट टू से प्रिसाइसली ऑन वॉट डे बट प्रोबेबली द मोस्ट ग्लोरियस वन इन अकाकी अकाकीविच लाइफ वेन पेट्रोविच एट लेंथ ब्रॉट होम द ओवरकोट। मतलब वो दिन उसके लिए बहुत बड़ी दिन थी जिस दिन पेट्रोविच उसके लिए उसका जो ओवरकोट है वो सिलकर उसके पास उसके घर ले आया। ही ब्रॉट इट इन द मॉर्निंग बिफोर द आवर वेन इट वॉज नेसेसरी टू स्टार्ट फॉर द डिपार्टमेंट। मतलब जिस सुबह सुबह जब वो जाने वाला था डिपार्टमेंट के लिए तभी उसी वक्त वो सुबह मॉर्निंग में वो ड्रेस को लेकर आया। Never did an overcoat arrive so exactly in the nick of time. इससे पहले कभी भी एक overcoat उसके लाइफ में, मतलब इस तरह से एक overcoat उसके लाइफ में इस exactly the point of time पे उसके पास आया हो। ठीक है, nick of time का मतलब होता है समय पे, बिल्कुल समय पे। For the severe cold had set in and it seemed to threaten to increase. जो cold था, जो ठंडी की मौसम थी, वो और ज़्यादा बढ़ने का के chances थे और वो बढ़ चुके थे ऑलरेडी। पेट्रोविच बॉट द ओवरकोट हिमसेल्फ एज बीफिट अ गुड टेलर। पेट्रोविच ने उस टेलर के कोट को बिल्कुल वैसे लाया जैसे एक अच्छे टेलर को करना चाहिए था। उसके चेहरे पे एक एक्सप्रेशन था, काउंटेनेंस मींस फेस। ऑन हिज फेस देयर वाज अ एक्सप्रेशन, सिग्निफिकेंट एक्सप्रेशन सच एज अकाकी अकाकी विच हैड नेवर बीहेल्ड देयर। ठीक है, जैसे कि अकाकी अकाकी विच कभी भी उतना खुश ना हुआ हो। He seemed fully sensible that he had done no small deed and crossed a gulf separating tailor who only put in lining and execute repairs and from those who make new things. मतलब उस टेलर ने, पेट्रोविच ने अपने सारे limitations आज cross किए थे, उसने कुछ अलग किया था, कुछ नया किया था। ठीक है, so वो बहुत ही proud feel कर रहा था खुद के लिए। Taking out the overcoat, he gazed proudly at it, holding it up with both hands and flung it skillfully over the shoulder of Akaki Akakievich. Yeah, उसने कोवर कोट को बाहर निकाला और उसके शोल्डर के पास में रखा और उसको दिखाया कि this is what he has made for him. Then he pulled it and fitted it down behind with his hand and he draped it around Akaki Akakievich without buttoning it. फिर उसने अकाके अकाकीविच को उस कोट को पहना दिया पेट्रोविच ने। अकाके अकाकीविच लाइक एन एक्सपीरियंस्ड मैन विश्ड टू ट्राई द स्लीव्स। उसने अपनी स्लीव्स को ट्राई किया, देखा कैसा है वो, फिटिंग कैसी है उसकी। पेट्रोविच हेल्प्ड हिम ऑन विद देम एंड इट टर्न्ड आउट दैट द स्लीव्स वर सेटिस्फैक्ट्री आल्सो। पेट्रोविच ने सब कुछ चेक किया, उसने देखा कि सब कुछ परफेक्ट है, सब कुछ फिट है। इन शॉर्ट द ओवरकोट अपीयर टू बी परफेक्ट एंड मोस्ट सीजनेबल। अपीयर कोट सब परफेक्ट दिख रहा था। पेड हिम एंड थैंक्ड हिम, उसने उसको पे किया, दैट मीन्स अकाकी पेड हिम एंड थैंक्ड हिम, और उसके बाद अपने कोट को वो पहन के अपने डिपार्टमेंट की तरफ चल दिया। पेट्रोविच फॉलोड हिम, पेट्रोविच ने उसको फॉलो किया और कुछ समय के बाद उसको रुक कर देखा उसके ऊपर, उसके कोट को, कि हाउ इट इज़ लुकिंग फ्रॉम द डिस्टेंस, दूरी से, और उसके बाद फिर वो अपने रास्ते चला गया। एंड इमर्ज अगेन इन टू द स्ट्रीट बियॉन्ड टू गेज वंस मोर अपॉन द ओवर कोट फ्रॉम अनदर पॉइंट, नेमली डायरेक्टली इन फ्रंट। और फिर वो वापस से कहीं से किसी शॉर्टकट रास्ते से उसके आगे पहुंच गया और देखा कि उसका जो कोट है वो आगे से कैसा दिखता है। दिस इज़ हाउ द स्टोरी एंड्स। लेसन ऑफ द स्टोरी, ऑलवेज बी ऑप्टिमिस्टिक, हमेशा ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहिए चाहे कोई भी सिचुएशन हो, एनी अनफेवरेबल सिचुएशन, यू हैव टू बी ऑप्टिमिस्टिक। एंड सेकेंड, नो द वैल्यू ऑफ मनी, पैसे की वैल्यू समझनी चाहिए, बिकॉज there are many who are struggling for this money only. So this is the lesson of the story.